जलजला गुनाहों की वजह से आता है। जब भी कभी जलजला आए तो बेशक कलमा इस्तिगफार पढ़े। लोग तो चीख पुकार कर रहे होते हैं, बंदा तौबा करे अपने गुनाहों से, एहतियाती तजदीद ईमान करे, कलमा पढ़े, तौबा हर गुनाह से करे, गुनाह से बचने का एहद करे। लेकिन भागना है तो किसी भी इमारत के नीचे नहीं आना है। झटकों से इमारत गिरती है ना, उसके नीचे लोग दबते हैं, हलाक होते हैं, जमीन फटती है उसमें समा जाते हैं। खुला मैदान जो होता है ना, जितना खुला होगा, इमारत से जितना दूर होगा, उतना खतरे का रेशो कम हो जाता है।